दोस्तों, अगर आपके मोबाइल स्पीकर से आवाज़ आना बंद हो गया है, एकदम कम आवाज़ आ रहा है, तो कैसे ठीक कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि सीएफई कंपनी का मोबाइल हो, एमआई, वीवो, ओप्पो, वन प्लस, सैमसंग, पोको, सभी मोबाइल में कुछ ऐसे हिडन सेटिंग्स हैं, ठीक कर लेना है, जिसके बाद आपके मोबाइल के स्पीकर से तेज़ आवाज़ सुनने को मिलेगा। आपको अपने मोबाइल को सर्विस सेंटर लेकर जाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई थर्ड पार्टी ऐप अपने मोबाइल में डाउनलोड करना है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ ऐसे हिडन सेटिंग्स बताऊंगा, जिससे एक बार अपने मोबाइल के अंदर करने के बाद आपके मोबाइल का स्पीकर नया जैसा बन जाएगा। अगर आप जानना चाहते हो वो सेटिंग है क्या, जिससे आप अपने मोबाइल में करके अपने मोबाइल स्पीकर को नया जैसा बना सको, स्पीकर प्रॉब्लम को ठीक कर सको, वीडियो को बिना स्किप करे आखिर तक ज़रूर देखना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, वीडियो से कुछ भी सीखने को मिलता है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपके मोबाइल स्पीकर से आवाज़ आना बंद हो गया है या फिर स्पीकर से ना के बराबर आवाज़ सुनाई दे रहा है, तो कुछ ऐसे हिडन सेटिंग्स हैं जिससे आपको एक बार अपने मोबाइल के अंदर करना है और स्पीकर में जो भी प्रॉब्लम है ठीक हो जाएगा। स्पीकर से तेज़ आवाज़ सुनने को मिलेगा और आपके मोबाइल का स्पीकर नया जैसा बन जाएगा, नया जैसा बना सकोगे। इसलिए मैं आपको बता देता हूँ वो सेटिंग है क्या और कैसे आपको अपने मोबाइल में करना है, बिना कोई ऐप डाउनलोड किए, ना ही सर्विस सेंटर मोबाइल लेकर जाने की ज़रूरत है। मोबाइल में सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद जैसे आप सेटिंग के अंदर आएंगे तो यहाँ पर देखिए, नीचे आप आते हो, नीचे ऑप्शन है साउंड एंड वाइब्रेशन। ये ऑप्शन सभी मोबाइल में होता है, साउंड एंड वाइब्रेशन सेलेक्ट करना है। और यहाँ पर देखिए ऑप्शन है वॉल्यूम के अंदर मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म। आपको ये चेक करना है यहाँ पर मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन वॉल्यूम, नोटिफिकेशन, अलार्म, ये वॉल्यूम यहाँ पर कम तो नहीं है। या फिर अगर यहाँ पर ये पूरा ही बंद रहता है तो स्पीकर से आवाज़ ही नहीं आता है, अगर कम रहता है स्पीकर से बहुत ही कम आवाज़ सुनने को मिलता है। ये आपको चेक करना है, अगर ये कम होता है या फिर पूरा बंद होता है तो इस तरीके से आपको इसे फुल पर सेट करके रखना है। अगर आप इसे फुल पर इस तरीके से सेट करके रखते हो, स्पीकर से तेज़ आवाज़ सुनने को मिलेगा और स्पीकर से आवाज़ भी आएगा, ठीक है। तो ये पहले आपको चेक करना है, ठीक है। ये चेक करने के बाद आपको यहाँ पर दूसरा सेटिंग चेक करना है। दोस्तों, कई बार क्या होता है ना, यहाँ पर अगर आप नोटिफिकेशन बार नीचे करते हो, यहाँ से पहले तो पूरा बैक करते हैं और नोटिफिकेशन बार यहाँ पर नीचे करोगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा साइलेंट मोड, ठीक है। गलती से कई बार यहाँ पर टच हो जाता है, साइलेंट मोड ऑन हो जाता है, जिस वजह से स्पीकर से आवाज़ नहीं आता है। अगर मैं आपको दिखाऊँ इस वाले मोबाइल के अंदर, देखिए ये ऑप्शन नोटिफिकेशन के बार के अंदर ये नहीं दिया है, ठीक है। इस मोबाइल में देखिए यहाँ पर साइड में बटन ऑप्शन दिया है। आप सभी के पास हिस्ट्री में नए मोबाइल्स आ रहे हैं, साइड में ही ऑप्शन मिल रहा है, ठीक है। अगर मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए ये देखिए वाइब्रेट मोड पर ये सेट हो गया। ये देखिए साइलेंट, अगर ये साइलेंट पर सेट रहेगा तो कैसे स्पीकर से आवाज़ आएगा। यहाँ पर मोबाइल तो साइलेंट मोड पर ही है ना, तो आपको करना है क्या, इसे साइलेंट मोड से हटाकर आपको इसे रिंग मोड पर सेट करके रखना है। जैसे यहाँ पर ये रिंग मोड पर सेट हो चुका है, अभी स्पीकर से आवाज़ सुनाई देगा। अगर आपके मोबाइल में ये साइड बटन ऑप्शन नहीं है, मैं आपको दूसरे मोबाइल के अंदर दिखाता हूँ। जैसे ये वाले मोबाइल में देखिए नोटिफिकेशन बार यहाँ पर नीचे करता हूँ और यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिलेगा, जैसे आप देख सकते हो ये साउंड पर सेट है, यानी स्पीकर से आवाज़ आ रहा है। अगर मैं देखूँ यहाँ पर देखिए ये वाइब्रेट पर इस तरीके से ये सेट हो गया है। ये देखिए म्यूट पर ये सेट हो गया, यानी स्पीकर से अभी आवाज़ नहीं आएगा। तो यहाँ पर ये म्यूट पर सेट होगा, जिस वजह से स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है। इसे आपको साइलेंट मोड से हटाकर साउंड मोड पर आपको सेट करके रखना है। यहाँ पर ये साउंड पर ये सेट हो चुका है, अभी स्पीकर से आवाज़ सुनने को मिलेगा, ठीक है। तो आपको ये दो सेटिंग यहाँ पर चेक करना है। अगर आपने ये सेटिंग कर लिया, कई बार ये सेटिंग सही होने के बावजूद स्पीकर से आवाज़ नहीं आता है, आपको क्या करना है, यहाँ पर दूसरा सेटिंग चेक करना है, ठीक है। एक सेटिंग आपको करना है, अपने मोबाइल में सेटिंग ओपन कीजिए। सेटिंग आने के बाद दोबारा से आपको साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आना है और यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा डू नॉट डिस्टर्ब। ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है और आप देखेंगे यहाँ पर ये सेटिंग ऑन होगा। दोस्तों, गलती से कई बार ये सेटिंग ऑन हो जाता है। अगर मैं आपको दिखाऊँ, नोटिफिकेशन बार के अंदर भी ये ऑप्शन रहता है, यहाँ पर ये शॉर्टकट है। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं या फिर गलती से आपसे भी कई बार फ़ोन पॉकेट के अंदर रहता है, गलती से ये ऑप्शन के ऊपर टच हो जाता है, ये सेटिंग ऑन हो जाता है, जिससे वाले यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब मोड के अंदर चला जाता है और स्पीकर से आवाज़ ही नहीं आता है, ठीक है। तो क्या करना है, आपको ये सेटिंग बंद करके रखना है। जैसा आप ये सेटिंग बंद करेंगे, अगर आप मैं दिखाऊँ यहाँ पर ये सेटिंग ऑन करता हूँ तो इस तरीके से आपके वाले में एक नोटिफिकेशन आइकन आपको देखने को मिलेगा। मैं यहाँ पर दिखाता हूँ, देखिए यहाँ पर देख सकते हैं आइकन दिखा रहा है ना, यानी आपका मोबाइल यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब मोड पर एक्टिव है। तो इससे आपको यहाँ से बंद करना होगा। जैसे आप बंद करोगे स्पीकर से सही से आवाज़ आपको सुनने को मिलेगा और तेज़ आवाज़।
अगर आपने ये 2 सेटिंग चेक कर लिया है, सब फ्री स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है। अगर आपने ये 2 सेटिंग चेक किया है और अगर ये सेटिंग ऑन था, गलती से आपने इसे बंद भी कर लिया है, डू नॉट डिस्टर्ब सब फ्री स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है, तो मैं आपको आखिरी सेटिंग बता रहा हूँ, नंबर 3 सेटिंग, जिससे करने के बाद स्पीकर में यह प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। ठीक है, आपको अपने मोबाइल में सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद जैसे आप सेटिंग के अंदर आओगे, नीचे स्क्रॉल करके आना है, सिस्टम सेटिंग के अंदर आना है, फिर नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन है बैकअप एंड रीसेट, ये ऑप्शन सिलेक्ट करना है। नीचे ऑप्शन है रीसेट फ़ोन, मैं आपको अपने मोबाइल को रीसेट करने को नहीं कह रहा हूँ, इससे मोबाइल रीसेट नहीं होता है। रीसेट फ़ोन के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर ऑप्शन है इरेज ऑल डेटा। अगर आप यहाँ पर इरेज ऑल डेटा के ऊपर क्लिक करोगे, मोबाइल में जो डेटा है वो डिलीट हो जाता है, तो आपको ये नहीं करना है। ऊपर एक ऑप्शन है रीसेट ऑल सेटिंग्स, अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिल रहा है, मोबाइल के सेटिंग में जाकर रीसेट ऑल सेटिंग लिख कर सर्च करोगे, ये ऑप्शन आपको डायरेक्ट मिल जाएगा। ठीक है, रीसेट ऑल सेटिंग्स, इसके ऊपर क्लिक करना है। अपने मोबाइल में आपने जो भी स्क्रीन लॉक पासवर्ड सेट करके रखा है, स्क्रीन लॉक पासवर्ड एक बार एंटर करना है। एंटर करने के बाद नीचे देखिए ऑप्शन है रीसेट ऑल सेटिंग्स, आपको यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स के ऊपर सिलेक्ट करना है। इससे ये होगा, देखिए मोबाइल में अगर गलती से कोई सेटिंग ऑन हो गया या फिर ऑफ हो गया, जो भी गड़बड़ी हुई है जिसकी वजह से स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है, इससे ये होगा मोबाइल आपका पहले जैसा बन जाएगा और स्पीकर में जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगा। ठीक, इससे ये होता है, देखिए जैसे आपके मोबाइल में ब्लूटूथ कनेक्ट नहीं हो रहा है, वाईफाई सही से कनेक्ट नहीं हो रहा है, मोबाइल हैंग कर रहा है, लैग कर रहा है, जितने भी प्रॉब्लम्स होते हैं मोबाइल में ना, तो एक बार आपको क्या करना है, मोबाइल फॉर्मेट करने से पहले या फिर कुछ डिलीट करने से पहले, ऑन ऑफ करने से पहले आपको क्या करना है, रीसेट ऑल सेटिंग, ये सेटिंग करना है। इससे ये होता है मोबाइल पहले जैसा बन जाता है और आपको यहाँ से रीसेट ऑल सेटिंग कर लेना है। ये करने के बाद आपके मोबाइल के स्पीकर से आपको तेज़ आवाज़ सुनने को मिलेगा और आपके मोबाइल का स्पीकर नया जैसा बन जाएगा। ठीक है, ये 3 सेटिंग ज़रूर से अपने मोबाइल के अंदर कर लीजिए। अगर आपको फ्री अच्छा लगा, फ्री से कुछ भी सीखने को मिला हो, ज़रूर से फ्री पे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।